नमस्कार दोस्तों, आज हम लोग बात करने वाले हैं टॉरेक्स कफ सिरप के बारे में, जो खांसी में यूज किया जाता है। साथ ही इसके उपयोग, डोज, साइड इफ़ेक्ट, मार्केटिंग और प्राइस को जानेंगे। टॉरेक्स कफ सिरप के केमिकल को जाना जाए तो इसके केमिकल में आपका डाइफेनेडमाइन HCl होता है, जो 12.5 ml प्रत्येक 5 ml में उपलब्ध होता है। वहीं अमोनियम क्लोराइड आपका 125 mg प्रत्येक 5 ml में होता है। टेरपिन हाइड्रेट 7.5 mg प्रत्येक 5 ml में उपलब्ध है। वहीं सोडियम साइट्रेट 55 mg प्रत्येक 5 ml में उपलब्ध है। डाइफेनेडमाइन एक एंटी एलर्जिक है, जो एलर्जी के लक्षण जैसे आँख से पानी आना, नाक से पानी आना, छींक आना, ये सब कंडीशन को आराम पहुंचाता है। वहीं अमोनियम क्लोराइड और टेरपिन हाइड्रेट है, जो बलगम या सूखी खांसी की चिपचिपाहट को कम करता है और नाक या मुंह के द्वारा कफ को बाहर निकलने में मदद करता है। सोडियम साइट्रेट एक म्यूकोलाइटिक है, जो बलगम को पतला और ढीला करता है, जिससे खांसी आराम हो जाता है। टॉरेक्स कफ सिरप के उपयोग, बेनिफिट और यूजफुल को जाने तो यह गाढ़े म्यूकस को पतला करके खांसी से राहत देता है और खांसी को आराम देने में मदद करता है। यह नाक से सांस मतलब हवा को अंदर और बाहर करने में भी मदद करता है और साथ ही खांसी को भी कम करता है और आपको बेहतर महसूस करवाता है। टॉरेक्स खांसी सिरप कुछ एलर्जी में भी काम करता है, जैसे आँख से पानी आना, नाक से पानी आना, गले में जलन, छींक आना आदि में भी आराम पहुंचाता है। और सिरप लेने के साथ साथ गर्म या गुनगुना पानी में काला नमक डालकर गलाला जरूर करें। टॉरेक्स सिरप के साइड इफ़ेक्ट को जान लिया जाए तो मिचली आना, उल्टी होना, पेट में दर्द होना, नींद आना, चक्कर आना आदि कुछ इसके एलर्जी हो सकते हैं। इसके प्रिकॉशन को जान लें तो अगर आप अल्कोहल के साथ इस सिरप का उपयोग ना करें। अगर आप प्रेग्नेंट हैं तो इस कंडीशन में भी इस सिरप का उपयोग ना करें। अगर आप किडनी या लीवर के पेशेंट हैं तो इस कंडीशन में भी आप इस सिरप का उपयोग ना करें। वहीं बात किया जाए टॉरेक्स कफ सिरप के डोज के बारे में तो छोटा बच्चा 5 ml दिन भर में 2 से 3 बार ले सकता है और बड़ा आदमी 10 ml दिन भर में 2 से 3 बार ले सकता है। साथ ही उम्र के हिसाब से डोज अपने डॉक्टर से मिलकर जान लें और बच्चे को कितना लेना है और बड़े को कितने ml लेना है ये भी जान लें। बात किया जाए टॉरेक्स सिरप के मार्केटिंग के बारे में तो इसका मार्केटिंग आपका टॉर्की फार्मास्यूटिकल प्राइवेट लिमिटेड करती है और यह सिरप आपको मार्केट में 120 रुपये में उपलब्ध होगा, जो मेडिकल स्टोर पे आसानी से मिल जाएगा। और इस सिरप का उपयोग बिना डॉक्टर के सजेशन से ना करें। यह 100 ml में सिरप आती है। ठीक है, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इतना ही, धन्यवाद।